Welcome to MA Memorial Convent School Group app and class 7. Let's start with the lesson 1, that is nutrition in plants. You all have read this chapter earlier in the offline classes, but we have begun with this chapter again. Okay, so that you can revise it and the new students learn the chapter well. First lesson. Nutrition in plants. Okay. And first thing that we have to notice in this chapter and to learn this chapter, first one is the nutrients. What do you understand by the term nutrient? We know that any substance that gives us energy is known as nutrient. In the local language we can say that कि जो भी चीजें हमें energy देता है या हमें daily work करने के लिए काम करने के लिए substance जो भी हमें energy provide करता है ऊर्जा देता है उसे हम क्या कहते हैं nutrient या पोषक तत्व कह सकते हैं. और हमें मालूम है कि हमें nutrients की जरूरत क्यों पड़ती है because we have to grow, we have to develop and to carry out our daily life processes. क्यों जरूरत पड़ती है क्योंकि हमें बढ़ना है हमें विकास करना है और साथ ही साथ जो दैनिक जीवन की कार्य का क्रियाकलाप है उन्हें पूरा करना है. तो कोई भी सब्सटेंस जो केमिकली ब्रेक डाउन होता है छोटे छोटे पार्टिकल्स में और हमारे बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है इसे ही हम क्या कहते हैं न्यूट्रिएंट्स कहते हैं. न्यूट्रिएंट्स किसी भी ऑर्गेनिज्म में प्रोड्यूस नहीं होता है ये हमेशा हमें किससे मिलता है थ्रू द फूड मिलता है खाने से ही मिलता है. तो वो प्रोसेस जिससे हम खाना लेते हैं और उसको यूटिलाइज करते हैं ये पूरा का पूरा प्रोसेस ही क्या कहलाता है न्यूट्रिशन कहलाता है यानी कि पोषण कहलाता है. और ये दो तरह का होता है मेनली. फर्स्ट वन इज द ऑटोट्रॉफिक एंड सेकेंड वन इज द हेटरोट्रॉफिक. ऑटोट्रॉफिक What is the difference between heterotrophic and autotrophic? The term auto means self. Self का मतलब खुद से. And tropic means to feed or to make the food. तो auto का मतलब self का मतलब खुद से जो भोजन बनाते हैं खुद से जो अपना खाना prepare करते हैं और खुद ही use करते हैं that is known as autotrophic nutrition. और if we talk about the example, green plants are the example of autotrophic. Organisms, okay? And term hetero means that derived from the other particles or other product is known as heterotrophic. So hetero means another. And the example of heterotrophic is all animals and living organisms, okay? तो ये term I think आपको clear हो गया होगा. First one is the autotrophic means self, जो खुद से derive करते हैं like green plants खुद से फूड बनाते हैं उसकी प्रोसेस अब भी हमें आगे पढ़ेंगे. नेक्स्ट वन इज द हेटरोट्रॉपिक और हेटरोट्रॉपिक का मतलब होता है अनदर जो अपने खाने के लिए क्या करते हैं किसी और पर डिपेंडेंट होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं हेटरोट्रॉपिक कहते हैं. हेटरोट्रॉपिक से पहले हम पढ़ेंगे ऑटोट्रॉपिक गॉड इट इज द सेल्फ मेड थिंग्स. ऑटोट्रॉपिक में हमने बात की कि कौन होते हैं इसके एग्जाम्पल ग्रीन प्लांट्स. तो अब हमें ये मालूम करना है कि ग्रीन प्लांट्स कैसे अपना भोजन बनाते हैं. ग्रीन प्लांट्स आर नोन एज हेटरोट्रॉपिक बिकॉज दे आर known as food makers or producers. इन्हें हम food maker या producers भी कहते हैं. क्यों? क्योंकि ये खुद से sunlight की help से क्या बनाते हैं खाना बनाते हैं और यही खाना animals भी क्या करते हैं use करते हैं. That's why they are known as heterotrophs. The term from them, green plants make their food by the process of photosynthesis. This term is very familiar to you all. ये टर्म आप बहुत दिनों से पढ़ रहे हैं आई थिंक क्लास थर्ड फोर्थ से पढ़ रहे हैं. फोटोसिंथेसिस द टर्म फोटो मीन्स लाइट एंड सिंथेसिस मीन टू पुट टुगेदर और टू सिंथेसाइज. ओके हियर फोटो मीन्स लाइट एंड सिंथेसिस मीन्स टू पुट टुगेदर. लाइट यू नो दैट वी गेट द लाइट फ्रॉम द सनलाइट फ्रॉम द सन. सन इज द अल्टीमेट सोर्स ऑफ लाइट. Now to put together, what the things that we have to put together to make the food in the plants or to carry out this process known as
photosynthesis. So let's do the exercise of photosynthesis. Photosynthesis takes carbon dioxide from the animals, then water from the roots, then it uses sunlight with the help of chlorophyll. It makes glucose or starch and releases oxygen gas in little amount of water also. So this is the whole reaction for the photosynthesis. Carbon dioxide, you can see that air, they get this air from the atmosphere, and water from the roots with the help of sunlight in the presence of chlorophyll, it makes glucose, that is the food, starch, and releases oxygen, that is necessary for all living beings. So we can say that from this process, this is the process of photosynthesis. From this process, plants make their own food. And this process is carried out only in the green leaves. In the green leaves, there we can find a pigment known as chlorophyll. The pigment is known as chlorophyll. That is the green pigment. Because of this pigment, all the leaves are looks like green. That leaves which cannot contain the green pigment, they are not able to make their food. Means chlorophyll जरूरी है खाना बनाने के लिए उन पौधों में जिनमें chlorophyll नहीं मिलता है, उनमें खाना वो खुद से नहीं बना पाते हैं, बल्कि वो अपने खाने के लिए दूसरी चीजों पर डिपेंडेंट होते हैं. उसके बारे में भी हम इसमें पढ़ेंगे. ये आपको मालूम चल गया कि ग्रीन पिगमेंट होता है, दैट इज नोन एज क्लोरोफिल, एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेक देयर फूड. देयर इज अ एक्सरसाइज ऑल्सो, एक्सपेरिमेंट ऑल्सो इन योर बुक गिवन ऑन द पेज नंबर 9. हियर यू कैन लुक द इफ क्लोरोफिल इज नॉट प्रेजेंट इन द लीफ, अगर क्लोरोफिल लीफ में प्रेजेंट नहीं है तो वहां पे ग्लूकोज या स्टार्च या भोजन नहीं बनेगा. ठीक है, ये एक्सरसाइज भी यहाँ पर दी हुई है, एक्सपेरिमेंट यहाँ पे दी हुई है. सेकेंड थिंग इज सनलाइट. सनलाइट इज we get from the sun, and it is very necessary to synthesize these process. Without sunlight ye process carry out nahi hogi. It is very important. Carbon dioxide, H2O, sunlight and chlorophyll, both the things are very important to carry out this function. Agar isme se koi bhi ek cheez missing hai to ye photosynthesis ki process nahi hogi. Suppose that agar sunlight nahi hai to aapke paas ye teenon cheez hai, lekin fir bhi ye process कैरी आउट नहीं होगी, क्योंकि आपको मालूम होगा कि पेड़ अपना खाना कब बनाते हैं या पौधे अपना खाना कब बनाते हैं, सिर्फ सूर्य की रोशनी में. आप उसको घर में ला के रखेंगे तो वहां पे वो अपना खाना, अपना भोजन नहीं बना पाएंगे. ठीक है, वाटर एंड मिनरल दे एब्जॉर्ब फ्रॉम द सॉइल थ्रू द लीव्स. यहाँ पे पाइप लाइक वेसल्स होती है जो की ट्रांसपोर्ट करती है रूट से लेकर पूरा लीव्स तक पानी को और बाकी सारे मिनरल्स को, जिसके थ्रू वो अपना खाना बनाती है. और जब खाना बन जाता है तो उसको भी वो वापस ले जाकर बाकी पार्ट्स में डिवाइड करते हैं. मीन्स जहाँ पे भी स्टोर करना होता है, किसी में फ्रूट में स्टोर होता है, किसी में स्टेम में स्टोर होता है, जिस भी पार्ट में स्टोर होता है वो प्लांट के वहाँ पर स्टोर करते हैं. ठीक है, नेक्स्ट वन इज द कार्बन डाइऑक्साइड. कार्बन डाइऑक्साइड वी गेट फ्रॉम द एयर. एयर में कार्बन डाइऑक्साइड की परसेंट बहुत लो होती है, बट वी नो दैट कि सारे जो एनिमल्स होते हैं वो कौन सी गैस ब्रीद इन करते हैं, वो करते हैं ऑक्सीजन गैस, जो कि हमें किससे मिलती है, प्लांट्स से. और प्लांट्स को किस गैस की जरूरत होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की, जो कि एनिमल्स ही क्या करते हैं, ब्रीद आउट करते हैं. ठीक है, तो इस प्रोसेस से ये कार्बन डाइऑक्साइड जाती है लीफ में थ्रू द स्टोमेटास. किसके थ्रू जाती है, स्टोमेटास के थ्रू जाती है. स्टोमेटास क्या होते हैं, ये होते हैं छोटे छोटे ओपनिंग्स होते हैं इन द लीव्स. अगर हम लीव्स की बात करें, अगर यहाँ पर लीव्स हैं तो इसमें बहुत ही टाइनी टाइनी होल्स होते हैं जो हमें नेकेड आई से नहीं दिखता, बल्कि हम ये किसके थ्रू देख सकते हैं, माइक्रोस्कोप के थ्रू देख सकते हैं. तो इन स्टोमेटास के थ्रू ही क्या जाती है, एयर लीव्स के अंदर जाती है, और गार्ड सेल्स रेगुलेट करती है इसकी ओपनिंग और क्लोजिंग को. ठीक है, एंड दिस इज द होल प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. सनलाइट इज नेसेसरी टू मेक द फूड. व्हाट इज द वर्क ऑफ क्लोरोफिल, उसमें क्लोरोफिल का काम क्या है. क्लोरोफिल इज द सब्सटेंस दैट ट्रैप्स दिस लाइट टू मेक द फूड. जैसे हमें खाना बनाने के लिए हम घर में गैस जलाते हैं, फिर उसके ऊपर खाना रखते हैं, लेकिन जब तक हम गैस को ऑन नहीं करेंगे तब तक हमारा खाना नहीं पकेगा. सेम यही काम करता है आपके क्लोरोफिल भी. सनलाइट को ट्रैप करने का काम कौन करता है, क्लोरोफिल करता है. अगर क्लोरोफिल नहीं होगा तो सनलाइट का भी कोई यूज नहीं है. इसलिए सनलाइट क्या करता है, सनलाइट को ट्रैप करता है, उतनी हीट प्रोवाइड करता है जिसके थ्रू ये सारी चीजें एक साथ सिंथेसाइज होकर किसमें कन्वर्ट हो सके, ग्लूकोज में कन्वर्ट हो सके. ठीक है, और एज वी नो दैट कि प्लांट्स आर द प्रोड्यूसर्स
अगर प्लांट्स प्रोड्यूसर्स हैं तो बाकी सब क्या है, उसके यूजर्स हैं, कंपोजर्स हैं। तो हम जो ये प्रोड्यूस होता है इसको यूज करते हैं, तो इसके लिए चेन बनती जाती है। जैसे अगर प्लांट है तो प्लांट को कौन खाता है, प्लांट को जितने भी इंसेक्ट्स हैं वो खाते हैं, या जो भी फर्स्ट स्टेप के कंपोजर्स हैं, यूज करने वाले यूजर्स हैं वो यूज करते हैं। तो प्लांट्स को सपोज दैट किसने खाया, डियर।